वेलकम टू इंडियन नेचुरल मेडिको। आज हम बताने जा रहे हैं खांसी और इसके उपचार के बारे में। वीडियो नंबर 3 में सबसे पहले 1 चम्मच पिसी हुई काली मिर्च 60 ग्राम गुड़ में मिलाकर गोलियां बनाकर सुबह शाम चूसने से प्रत्येक प्रकार की खांसी में लाभ होता है। या 10 काली मिर्च 1 गिलास जल में उबालकर पीना भी उपयोगी है। दोस्तों, आप हमारे इंडियन नेचुरल मेडिको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए।